ये देखिए हमारे पास अल्टो गाड़ी आई थी 2009 मॉडल। इसके गियर बॉक्स के अंदर प्रॉब्लम है, फर्स्ट और सेकंड गियर नहीं लग रहा था। ये देखिए अल्टो 2009 मॉडल, फर्स्ट और सेकंड गियर के अंदर प्रॉब्लम थी। ये हमने गियर उतार लिया, इसको ओपन करेंगे। ये देखिए मैंने ओपन कर लिया गियर बॉक्स। ये देखिए फर्स्ट और सेकंड गियर की फोर्क टूटी हुई है, इसके 2 टुकड़े हो चुके हैं। ये देखो 2 पीस, इसके कारण ये फर्स्ट और सेकंड गियर नहीं लग रहा था इसका। ये देखिए ये दिखा रहे हैं आपको कहाँ से टूटी है। इस वीडियो में आप चेक करो कहाँ से टूटी है। मैंने सारा गियर ओपन कर लिया है और अब इसके अंदर हम फर्स्ट और सेकंड, ये देखिए सेकंड गियर की फोर्क, फर्स्ट और सेकंड की दोनों इकट्ठी होती है, यहाँ से टूट गई है फोर्क। ये हम सेकंड हैंड फोर्क लेके आए हैं, इसमें डाल रहे हैं। इस गियर को हम फिट कर रहे हैं। ये देखिए अल्टो का गियर दोबारा से फिट कर रहे हैं नई फोर्क डाल के। ये देखिए हमने दोबारा से फिट कर दिया है। ये गियर उसी घुमा के दिखाएंगे आपको कैसे। ये देखिए ऐसे वर्क करता है, ये ऐसे चलता है। और ये देखिए फर्स्ट गियर, सेकंड गियर और थर्ड गियर, फोर्थ गियर यहाँ पे लगा होता है। फिफ्थ गियर इसका बाहर होएगा और रिवर्स गियर साइड में है, दूसरी साइड। ये हमने